हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। एक दिन मैं खाने बैठी और अचानक ही मुझे हिचकियाँ आने लगी। मेरा खाने का मन उतर गया। आपने भी हिचकियाँ ज़रूर कभी न कभी तो महसूस की होंगी, पर क्या आपने कभी सोचा कि ये हिचकियाँ क्यों आती हैं? हिचकियाँ क्यों आती है ये समझने से पहले हमें एक ऑर्गन के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है, और उस ऑर्गन का नाम है डायफ्राम। डायफ्राम एक ऐसी ऑर्गन है जो हमारे लंग्स और पेट के बीच में स्थित होती है। ये हमें सांस लेने और छोड़ने में मदद करती है। जब ये सिकुड़ती हैं तो हमारी छाती चौड़ी हो जाती है और वोकल कॉर्ड्स खुल जाते हैं, जिस वजह से सांस अंदर जाती है और फेफड़े तक पहुंचती है। ठीक इसके उलट, जब हमारा डायफ्राम रिलैक्स हो जाता है तो हमारी छाती छोटी हो जाती है। छोटी होने की वजह से प्रेशर ज़्यादा हो जाता है और हमारे लंग से एयर बाहर की ओर आता है। इस दौरान भी हमारे वोकल कॉर्ड्स खुल जाते हैं। अब कभी कभार ये डायफ्राम अचानक से ही सिकुड़ने और रिलैक्स करने लगती है। अचानक ही सिकुड़ने की वजह से, चूँकि हमारे वोकल कॉर्ड्स क्लोज्ड होते हैं, तो एक अचानक ही एयर जाती है, जिसकी वजह से एक आवाज़ आती है जिसे हम हिचकियाँ कहते हैं। क्योंकि ये डायफ्राम सिकुड़ जाते हैं और छाती चौड़ी हो जाती है, लेकिन वोकल कॉर्ड्स बंद होते हैं। इस वजह से एक एयर का प्रेशर जनरेट होता है जो हिचकियों के रूप में दिखता है। अब आप कहेंगे कि हिचकियों का डायफ्राम से संबंध तो है, लेकिन ये डायफ्राम अपने आप ही सिकुड़ने कैसे लगती है? तो जनरली आपने नोटिस किया होगा कि हिचकियाँ जनरली तभी आती है जब हम बहुत जल्दी खा रहे होते हैं या हमारे पेट में कुछ गड़बड़ होती है। तो होता क्या है कि जब हम बहुत जल्दी खाते हैं या हमारे पेट में कुछ गड़बड़ होती है तो हमारा पेट फूल जाता है, जिस वजह से ये हमारे डायफ्राम पे दबाव डालता है और इस वजह से हमारे डायफ्राम सिकुड़ते हैं। चूँकि उस वक्त लंग प्रिपेयर नहीं होता, तो अचानक से वोकल कॉर्ड खुलने की वजह से एक साई की आवाज़ आती है जिसे हम हिचकियाँ कहते हैं। आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया होगा। ऐसे ही और वीडियो के लिए बने रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय। Chicky,